पानीपाग को नहीं आसुची नुआ अपडेट पुणी मारी आसुची आउ एक बात्या अगथा एपटे राज्य में जारी रही कालबैशाखी 6 जिले में भयंकर कालबैशाखी नहीं येलो वार्निंग जारी सेपटे डराइलानी बात्या अगथा लो फ्रेंड्स मु सत्य आपण देखुंती नरसिम्हा क्रिएशंस बजान याकु नहीं कौन रही डिटेल्स इनफॉरमेशन आज वीडियो रे आपण माने जानि परिबे तबे आपण माने जानिबा पई वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु ता पूर्व वीडियो गोटा लाइक करे सहित अलग सांग साथी मानको वीडियो को जदि पारुछंती शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ वीडियो देखुछंती पूर्व केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बज रखतांतु तबे आसंता 24 घंटा मध्यरे अर्थात आसंता काली मध्याह्न सुधा राज्यर केन्दुझर मयूरभंज बालेश्वर भद्रक जाजपुर और केन्द्रापड़ा जिलार गोटे किंबा दुईटी स्थान में भयंकर कालबैशाखी जनित घूर्णिझड़ सह वज्रपात और वर्षा होबार संभावना रही है दृष्टि रखी भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर 6 जिला येलो वार्निंग जारी कर कालबैशाखी समय वज्रपातर आशंका रही लोकों को यह समय खोला स्थान को बाहर बारण कर समय मध्य उत्तर उपकूल ओडिशा समेत केन्दुझर मयूरभंज ढेंकानाल सुंदरगढ़ रायगड़ा और गजपति जिलार गोटे किंबा दुईटी स्थान में हालकारु मध्यम धरणर वर्षा किंबा वज्रपात होबार संभावना रही ओडिशार अवशिष्ट जिले में पाग मुख्यतः सुखिला रहिबार संभावना रही भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर जारी एक सतर्क सूचना कहुई सेपटे मारी आसुची आउ एक बात्या अगथा पूर्व प्रशांत महासागर में दाना बांधुची बात्या अगथा जहां मेक्सिकोर दक्षिण उपकूल में माड़ होब सूचना मिली बात्या मुकाबला मेक्सिको सरकार उपकूलवर्ती अंचल में हाई अलर्ट जारी कर यूएस नेशनल ह्यूरिकेन सेंटर रिपोर्ट अनुसार अगथा होची कैटेगोरी 2 झड़ बात्या यार प्रभाव में मेक्सिकोर ओजाका राज्यर पुएर्तो एंजेल द्वीपरे घंटाप्रति 105 माइल बेगरे बा 169 किलोमीटर बेगरे पवन बहुचे तेज यार लैंडफॉल करने पर दुर्बल हो अनुमान कर रिकवर कर जमापड़े तेज बात्या मुकाबला मेक्सिको सरकार 200 बात्या आश्रयस्थली प्रस्तुत रखिंट बात्या प्रभाव में समुद्र अशांत हो पारे और ढेउ उठी पारे यह व्यतीत केतेक अंचल में भूस्खलन आशंका रही अधिक डिटेल्स इनफॉरमेशन आम चैनल सहित जोड़ी रहतु तो फ्रेंड्स थैंक यू टेक केयर बाय बाय जय जगन्नाथ।